दोस्तों नमस्कार। अभी आप लोगों को अच्छी तरह से पता है कि मैं मेडिकल चौक पे अभी मैं सेव का ये अपना ठेला लगा रखा हूँ और मेरे से मिलने कुछ लोग आए हैं। चलिए एक मुलाकात मैं उनसे कराता हूँ। ये लीजिए, कहाँ से आए मैडम जी? बोलिए ना। जलंधर से बोल। जोर बोलिए ना, जोर से। जलंधर जलंधर से आए हैं। तो मेरा वीडियो कहाँ मिला आपको? इधर देखिए कहाँ मिला, फेसबुक पे मिला। चलिए, मैडम बोलने में शर्मा रही है। आपका आईडी का नाम बताइए, क्या आईडी है? हाँ? रुनिया देवी। इनका आईडी का नाम है रुनिया देवी। और आप लोग जो है, ये भाई साहब हैं, इनके हस्बैंड साहब बड़े स्मार्ट हैं। आप लोग जो है रुनिया देवी के नाम से इस आईडी को दबा के शेयर कीजिए और फॉलो कर लीजिएगा। थैंक यू।